बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम बाय एपसेक्स फोर्ट रोड। आई एम जानदेव शिजाद विद अ न्यू लेक्चर ऑफ वीक 3। वी आर स्टिल डिस्कसिंग चैप्टर नंबर 1 विच इज़ प्रोग्रामिंग टेक्निक्स। द ऑब्जेक्टिव ऑफ आवर टूडेज वीडियो लेक्चर इट इज In this video lecture, we will solve the remaining algorithm problems and will identify the difference and similarity among them. We have already discussed the algorithms which have the same category, and now we will discuss some more with a minor difference. Before we start solving the problems, what we have done in previous video lecture, we discussed what is an algorithm and what is its importance. Basically, algorithm is a method, plan, or a technique in which we solve the problem step by step, which is easy to understand and follow. And algorithms are mostly written in native language so that a non-technical person can also understand it very easily. The next one was measuring the efficiency of algorithm. We already discussed that basically efficiency of an algorithm is the property which relates the algorithm to the amount of computational resources. Computational resources mean time, memory, and storage. We have already discussed this in detail in previous lectures. I am just taking it as an overview. So the next one was we solved the problems of same category, the basic problems of algorithms. Let's move to the current problems. So today we are going to discuss problem number 2, which is find the largest of 3 unequal numbers. 3 unequal numbers are given and we have to find out which one is the largest. So the planning of solution is inputs. 3 unequal numbers will be given as an input, and second one is what is the output required. The required output is we need to display the largest number of from those 3 numbers. And what will be the process? Obviously we will compare those 3 values with each other. We will put some condition and we will check which one is the largest and why. So let's solve it. Step 1, start, and in start we will describe the variables for the numbers. So we need 3 numbers, and I am assuming that 3 numbers are n1, n2 and n3. n1 will represent the first number, n2 will represent second number, and n3 is used to represent the third number. Okay, the next thing is we need to compare these numbers. Alright, so compare n1 if n1 is greater. तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, n1 को 1 by 1, पहले हम n1 को n2 के साथ कंपेयर करेंगे। n1 को हम फ्रीज कर रहे हैं, इसको हम पहले n2 के साथ कंपेयर करेंगे और फिर साथ ही हम n1 को n3 के साथ कंपेयर करेंगे। ये हम देख लिखे हुए इफ n1 इज ग्रेटर देन n2, अगर n1 n2 से बड़ा है, एंड और साथ ही हम ये भी चेक कर रहे हैं इफ n1 इज ग्रेटर देन n3, अगर ये दोनों कंडीशन हमारे पास ट्रू होती हैं, n1 इज ग्रेटर देन n2 एंड n1 इज ग्रेटर देन n3, तो हमारे पास अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू होती हैं तो देन की जो हमारे पास स्टेटमेंट है ये रन होगी। ठीक है, इसको मैंने इसे यहाँ पे ग्रीन लिखा है कि अगर ये कंडीशन n1 इज ग्रेटर देन n2 एंड n1 इज ग्रेटर देन n3, अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू हैं तो देन की स्टेटमेंट रन होगी, विच इज मैंने यहाँ पे एक नया वेरिएबल क्रिएट किया लार्जेस्ट, और उसमें मैं क्या सेव करवा रहा हूँ n1। मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि आप लार्जेस्ट के अंदर क्या सेव हो जाएगा, दैट n1 इज द वैल्यू ऑफ लार्जेस्ट। अदरवाइज अगर इन दोनों में से कोई एक कंडीशन या दोनों कंडीशन फॉल्स हो जाती हैं तो फिर ऑब्वियसली हमारे पास आंसर जो है वो देन की तरफ ट्रांसफर कंट्रोल नहीं जाएगा, बल्कि कंट्रोल हमारे पास मूव कर जाएगा अदरवाइज स्टेटमेंट की तरफ। तो अदरवाइज हम क्या कह रहे हैं, गो टू स्टेप 4, हम आगे फॉरवर्ड कर रहे हैं, कंट्रोल को फर्दर आगे मूव करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है जी, तो ये चीज समझ आ गई है, मतलब हम पहले n1 को n2 के साथ और फिर साथ ही n1 को n3 के साथ कंपेयर कर रहे हैं। अगर तो ये हमारे पास n1 जो है n2 से भी बड़ा है और n1 n3 से भी बड़ा है तो हमारे पास देन की स्टेटमेंट रन होगी, और अगर ये दोनों कंडीशंस फॉल्स हैं या इन दोनों में से कोई एक भी फॉल्स है, ठीक है,
ये दोनों फॉल्स हैं, या अगर इन दोनों में से कोई एक कंडीशन भी फॉल्स हो जाती है तो हमारे पास अदरवाइज की स्टेटमेंट जो है ये रन होगी। तो अदरवाइज में जब कंट्रोल आएगा तो ये हमें क्या कर रहा है, मूव फॉरवर्ड करवा रहा है स्टेप फोर के ऊपर। तो वो हम आगे देखते हैं स्टेप फोर में हमारे पास क्या आता है। तो पहले हमारे पास स्टेप थ्री आ रहा है कि अगर हमारे पास एन वन जो है वो क्रिएटर आ जाता है तो लार्जेस्ट एन वन हो जाएगा, और एन वन के बाद हमारे पास कंट्रोल ऑटोमेटिक कहाँ पे आएगा, स्टेप थ्री के ऊपर आएगा। जब स्टेप थ्री पे आएगा तो हम इसको गो टू स्टेप सेवन कर रहे हैं। ये जब हमारे पास ये एल्गोरिथम कंप्लीट हो जाएगा तो फिर मैं दोबारा रिपीट करूँ तक आपको इजीली समझ आ सके। तो अगर हमारे पास ये कंडीशन फॉल्स होती है तो हम क्या कर रहे थे, अदरवाइज स्टेटमेंट कह रहे थे गो टू स्टेप फोर। तो स्टेप फोर में अब क्या करें, अब हम अगेन कंपेयर कर रहे हैं। पहले हम कंपेयर कर रहे थे कंडीशन वन के अंदर, हम कंपेयर कर रहे थे एन वन को कंपेयर कर रहे थे एन टू और एन थ्री के साथ, लेकिन अब हम किसको कंपेयर करेंगे, अब हम कंपेयर कर रहे हैं एन टू को यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं किसके साथ, पहले हम एन वन के साथ कंपेयर करेंगे और फिर हम एन थ्री के साथ कंपेयर करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा है कंपेयर इफ एन टू इज ग्रेटेस्ट, तो कैसे चेक होगा, एन टू इज ग्रेटर देन एन वन एंड एन टू इज ग्रेटर देन एन थ्री। अगर ये दोनों कंडीशंस ट्रू हैं, अगर ये दोनों कंडीशंस ट्रू हैं तो फिर हमारे पास जो मैंने ये ग्रीन देन लिखा है इसकी स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, रन हो जाएगी। तो इसकी स्टेटमेंट है लार्जेस्ट इज इक्वल टू एन टू, तो एन टू जो है वो किस में सेव हो जाएगा, लार्जेस्ट के वेरिएबल में सेव हो जाएगा। और अगर इन दोनों में से कोई एक कंडीशन भी फॉल्स होती है या दोनों फॉल्स हो जाएं तो फिर हमारे पास कंट्रोल कहाँ चला जाएगा, देन की स्टेटमेंट नहीं रन होगी, फिर हमारे पास कंट्रोल मूव करेगा अदरवाइज की तरफ। ठीक है, ये ऐसी है जैसे आप लोग ट्रू एंड फॉल्स करते हो। ठीक है, अगर तो आपने टिक लगा दी है या क्रॉस लगा दिए तो दोनों में से दो ही ऑप्शन है, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है, या आंसर ट्रू है या आंसर फॉल्स है। तो यहाँ पे यही हो रहा है कि ये कंडीशन या तो हमारे पास ट्रू की तरफ कंट्रोल मूव करेगा या फिर हमारे पास जो कंट्रोल है वो फॉल्स अदरवाइज की तरफ मूव करेगा। ठीक है, तो अदरवाइज गो टू स्टेप सिक्स। ये पीछे हमने स्टेप फोर देखा था, तो स्टेप फोर हमारे पास कंपेरिजन में आया था, तो यहाँ पर स्टेप सिक्स भी रहे हैं, तो ये इसी तरह हम आगे चलते हैं। फिर हमारे पास आ रहा है स्टेप फाइव, तो यहाँ पे हम दोबारा करवा रहे हैं गो टू स्टेप सेवन। अब ये भी स्टेप थ्री भी हम कर रहे थे गो टू स्टेप सेवन, और स्टेप फाइव भी हम क्या कर रहे हैं गो टू स्टेप सेवन, इन केस अगर हमारे पास देन स्टेटमेंट रन होती है तो कंट्रोल देन को ये रन करवा के कहाँ पे आना चाहिए, फिर हमारे पास स्टेप थ्री पे आएगा। और यहाँ पे इसी तरह अगर ये स्टेटमेंट रन होती है लार्जेस्ट इक्वल टू तो फिर कंट्रोल हमारे पास ऑटोमेटिकली स्टेप फाइव में आएगा। तो स्टेप फाइव से हम इसको आगे फॉरवर्ड मूव ऑन करा रहे हैं स्टेप सेवन के ऊपर। जी स्टेप सिक्स में हम क्या कर रहे हैं, अब स्टेप सिक्स के अंदर हम ऑटोमेटिक दोबारा कंडीशन नहीं पुट कर रहे, जैसे हमने ये पहले कंडीशन पुट की है एन वन के लिए, अगेन हमने कंडीशन पुट की है एन टू के लिए। तो आपने एन वन को भी चेक कर लिया है एन टू और एन थ्री के साथ कंपेयर करके, स्टेप फोर के अंदर आपने एन टू को कंपेयर किया है एन वन और एन थ्री के साथ। अब स्टेप सिक्स के अंदर वैसे तो हमारे पास एक वैल्यू बच गई है, तो बजाय से कि हम N3 को अगेन N1 के साथ और N2 के साथ कंपेयर करें, जो कि हम ऑलरेडी स्टेप 2 और स्टेप 4 के अंदर हम कर चुके हैं, तो इसीलिए अब हमें पता चल गया है कि ऑब्वियसली ना N1 बड़ा है और ना ही N2 बड़ा है, तो फिर कौन सी वैल्यू बड़ी होगी, तो ऑब्वियसली लार्जेस्ट इज इक्वल टू N3 होगा। हम इसके लिए कंडीशन यहाँ पे पुट नहीं करेंगे। ठीक है जी, तो स्टेप 6 में हमारे पास N3 आ जाएगा। अब इनमें से जो कंडीशन ट्रू होगी, अगर तो हमारे पास स्टेप टू के अंदर एन वन ग्रेटेस्ट आ गया तो हमारे पास क्या होगा, लार्जेस्ट वैल्यू क्या आ जाएगी, एन वन आ जाएगी। जब एन वन आएगी तो स्टेप थ्री हमें किधर ले जाएगा, गो टू स्टेप सेवन, तो हम यहाँ से डायरेक्ट गो टू स्टेप सेवन के ऊपर आ जाएंगे और आउटपुट हमारे पास क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट आ जाएगा। ठीक है, लेट्स सपोज हमारे पास स्टेप टू के अंदर जो कंडीशन है एन वन जो है वो ना तो एन टू से बड़ा है और ना ही एन थ्री से बड़ा है, तो ऑब्वियसली अदरवाइज की स्टेटमेंट हमारे पास रन होगी। जब अदरवाइज की स्टेटमेंट रन होगी तो हम मूव करेंगे स्टेप फोर पे। जब स्टेप फोर पे आएंगे तो यहाँ पे हम अगेन कंपेयर कर रहे हैं, अब एन टू को हम कंपेयर कर रहे हैं एन वन के साथ और एन थ्री के साथ। ठीक है जी, तो अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो देन स्टेटमेंट चलेगी और लार्जेस्ट एन टू हो जाएगा और फिर हम स्टेप फाइव पे आ जाएंगे। और अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है तो फिर हमें कहाँ मूव करवाना है, अदरवाइज की तरफ, तो अदरवाइज हमें कहाँ लेके जा रहा है, अदरवाइज गो टू स्टेप सिक्स। हम स्टेप सिक्स पे आ जाएंगे तो हमारे पास लार्जेस्ट क्या हो जाएगा, एन थ्री, और स्टेप सेवन पे क्या, और आउटपुट जो है लार्जेस्ट हम शो करवा रहे हैं। ठीक है जी, ये हमारे पास स्टेप एट, ऑब्वियसली जब हमने लार्जेस्ट शो करवा दिया तो हमारी आउटपुट ये रिक्वायर्ड है कि आपने तीन गिवन नंबर्स को आपस में कंपेयर करना है और फिर उनको आपने क्या करवाना है, उनमें से लार्जेस्ट जो है वो प्रिंट आउट करवाना है। मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, हमारे पास तीन अनइक्वल नंबर्स थे, मैंने यहाँ पे उनको सपोज किया है एन वन एन टू एंड
एन थ्री, ठीक है जी। तो अब सबसे पहले मैं कंपेयर कर रहा हूँ, तो मैंने एन वन को फ्रीज किया, मैंने एन वन को एन टू के साथ और एन थ्री के साथ मैं क्या कर रहा हूँ, कंपेयर कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिखा इफ एन वन इज ग्रेटर देन टू एंड एन वन इज ग्रेटर देन थ्री, इन दोनों कंडीशन, एंड का मतलब है कि ये दोनों कंडीशन ट्रू होनी जरूरी हैं, तब आपके पास कंट्रोल क्या होगा, देन स्टेटमेंट रन होगी। अगर ये दोनों ट्रू हैं तो कंट्रोल देन में आएगा, और देन में क्या हो जाएगा, लार्जेस्ट इज इक्वल टू एन वन, और उसके बाद कंट्रोल आएगा नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आ जाएगा, अदरवाइज स्टेटमेंट जो है वो रन नहीं होगी। जब स्टेप थ्री पे आएगा तो ये भेज रहा है गो टू स्टेप सेवन, स्टेप सेवन पे आएंगे तो स्टेप सेवन पे क्या हो रहा है, आउटपुट लार्जेस्ट, लार्जेस्ट के लिए हम आउट कर देंगे और हमारे पास प्रोग्राम क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, मतलब आपके पास स्टेप फोर और स्टेप फाइव और स्टेप सिक्स ये रन नहीं होंगे। लेट्स सपोज एन वन जो है वो एन टू से बड़ा नहीं है या एन वन एन थ्री से बड़ा नहीं है, ये दोनों में से कोई एक कंडीशन अगर फॉल्स हो जाती है तो आपके पास स्टेटमेंट रन होगी अदरवाइज की। जब अदरवाइज की स्टेटमेंट रन होगी तो आप गो टू स्टेप फोर जाओगे, स्टेप फोर में हमारे पास क्या है, अगेन एक नई कंडीशन आपको दी गई है, कंपेयर इफ एन टू इज ग्रेटेस्ट, ठीक है जी। तो यहाँ पे अब एन टू को एन वन के साथ और फिर एन टू को एन थ्री के साथ कंपेयर करोगे, अगर ये दोनों स्टेटमेंट कंडीशन ट्रू हो जाती हैं तो फिर आपके पास देन की स्टेटमेंट रन होगी, जबकि देन की स्टेटमेंट हम क्या करवा रहे हैं, लार्जेस्ट इज इक्वल टू एन टू, ठीक है। जब लार्जेस्ट हमारे पास एन टू आ जाएगा तो फिर आपने क्या करना है, हमारे पास मूव होगा कंट्रोल स्टेप फाइव के ऊपर, और स्टेप फाइव पे आप क्या कर रहे हो, गो टू स्टेप सेवन, अगेन आप स्टेप सेवन पे जा रहे हो और आप क्या कर रहे हो, आउटपुट जो है लार्जेस्ट के लिए शो करवा रहे हो, प्रोग्राम स्टॉप हो जाएगा। और अगर ये कंडीशन भी फॉल्स हो जाती है तो फिर हमारे पास क्या रन होगा, अदरवाइज गो टू स्टेप सिक्स। जब आप स्टेप सिक्स पे आओगे तो हमारे पास ऑब्वियसली जो तीसरा डिजिट है, न पहला डिजिट बड़ा है न दूसरा बड़ा है, तो जो आखिरी डिजिट होगा, और इसका मतलब यह है कि वो सबसे क्या है, बड़ा है, तो हमें कंडीशन लगाने की यहाँ पे जरूरत नहीं है, जिस तरह हमने पहले कंडीशन लगाई है ये वाली और ये वाली। इस तरीके का आपको यहाँ पे लार्जेस्ट इज इक्वल टू एन थ्री हमने ऑटोमेटिकली कर दिया है, और उसके बाद ऑटोमेटिकली हमारे पास स्टेप सेवन आ रहा है, आउटपुट लार्जेस्ट और फिर क्या है, स्टॉप आ रहा है जी। यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये एरोज बनाए हैं, एक का नाम एन वन है, एक का नाम एन टू है, एक का नाम एन थ्री है। तो ये जो स्टेप टू के अंदर मैंने कंडीशन लगाई है, एन वन इज ग्रेटर देन टू, एन वन इज ग्रेटर देन थ्री, तो आप ये एन वन को पहले एन टू के साथ कंपेयर करोगे, मैच करोगे साइज इनका आपस में लेंथ, और फिर आप एन वन को एन थ्री के साथ मैच करोगे और चेक करोगे कि इनमें से कौन सा जो है वो, क्या एन वन जो है वो एन टू और एन थ्री से बड़ा है या नहीं है। अगर तो एन वन बड़ा है तो ऑब्वियसली आप यहाँ पे आउटपुट में स्टेप सेवन पे बता दोगे ये बड़ा है, बाकी आप ये स्टेप थ्री फोर फाइव एंड सिक्स की तरफ नहीं जाओगे। लेकिन अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गई है तो आप स्टेप फोर टू से कहाँ पे आ जाओगे, स्टेप फोर पे आओगे। अब आपने एन टू कंपेयर करना है एन वन के साथ और फिर एन टू कंपेयर करना है एन थ्री के साथ। अगर तो ये एन टू इन दोनों से बड़ा है तो आप दोबारा यहाँ पे क्या कर दोगे, स्टेप सेवन पे आके आपकी वैल्यू आउटपुट हो जाएगी। अदरवाइज अगर एन टू भी बड़ा नहीं है तो अब एक ही हमारे पास एरो बच जाता है, तो उसका मतलब ये क्या है कि ये ही एरो हमारे पास क्या है, सबसे बड़ा होगा, ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है प्रॉब्लम नंबर सिक्स। प्रॉब्लम नंबर सिक्स इज रीड मार्क्स एम एंड प्रिंट लेटर ग्रेड अकॉर्डिंग टू द फॉलोइंग स्कीम। आप लोग जब एग्जाम क्लियर करते हो तो आप कहते हो मेरे 70% मार्क्स हैं, मेरे 30% मार्क्स, 80% मार्क्स हैं, 85% मार्क्स हैं, 90% मार्क्स हैं, तो उन परसेंटेज की बेस पे आपको कोई ना कोई ग्रेड असाइन किया जाता है। मोस्टली हमारे पास 90 प्लस में हम लोग कहते हैं ए प्लस है, 80 to 90% अगर मार्क्स है तो हम कहते हैं आपके जी ए ग्रेड है, 70 to 80 है। तो इस तरीके से यहाँ पे उन्होंने आपको एक टेबल दी हुई है क्वेश्चन के अंदर, और कहा है उस क्वेश्चन के टेबल के अकॉर्डिंगली आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने अपना ग्रेड असाइन करना है। इफ़ योर मार्क्स आर ग्रेटर देन 80 एंड लेस देन इक्वल टू 100, ठीक है, ये यहाँ पे कह रहा है। अगर आपके मार्क्स को हम यहाँ पे एम के वेरिएबल से शो कर रहे हैं, इफ़ योर मार्क्स आर ग्रेटर देन आर इक्वल टू 80 एंड मार्क्स शुड बी लेस देन इक्वल टू 100, तो फिर आपके पास ग्रेड कौन सा है, ए वन। अदरवाइज सेकेंड ऑप्शन हमारे पास क्या है, कंडीशन अगर आपके मार्क्स 70% या उससे अबव हैं और आपके मार्क्स 80% से लेस देन हैं, तो फिर आपको असाइन क्या होगा, कौन सा लेटर ग्रेड होगा, ए होगा। इसी तरह जो थर्ड कंडीशन है वो ये है, इफ योर मार्क्स आर इक्वल टू 60 आर ग्रेटर देन 60 एंड योर मार्क्स आर लेस देन 70, ये हमारे पास रेंज दी जा रही है। अगर इस रेंज के इन बिटवीन आपके मार्क्स एग्जिस्ट कर रहे हैं तो फिर आपको बी ग्रेड साइन किया जाएगा। इसी तरह अगर आपके मार्क्स एग्जिस्ट कर रहे हैं 50 या 50 से अबव
और कहाँ तक, 60 से डाउनवर्ड, 60 में इंक्लूडेड नहीं है, यहाँ पे 70 इंक्लूडेड नहीं है, यहाँ पे 80 इंक्लूडेड नहीं है, यहाँ पे 100 इंक्लूडेड है, इक्वल टू ये सिंबल हमारे पास यूज। तो फिर हमें क्या यूज सिंबल यूज करना है, सी हमने ग्रेड उसको असाइन करना है। ठीक है जी, तो प्रॉब्लम पे आ जाए, सोल्यूशन हमारे पास क्या होगा, आपको इनपुट क्या रिक्वायर्ड होगी, ऑब्वियसली आपको इनपुट रिक्वायर्ड होंगे आपके मार्क्स। ठीक है, तो हमारे पास इनपुट में क्या आ जाएगा, मार्क्स आ जाएंगे। आउटपुट आपने क्या देनी है, आपने उन मार्क्स की बिहाफ के ऊपर टेबल में से आपने चेक करना है कि आपका कौन सा ग्रेड बनता है। ठीक है जी, प्रोसेस क्या होगा, ऑब्वियसली हम कुछ कंडीशन पुट करेंगे, हम वहाँ पे कंपेयर करेंगे कि जो मार्क्स यूजर ने एंटर किए हैं और जो हमें क्राइटेरिया बताया गया है तो उसके मुताबिक उसके मार्क्स का कौन सा हमारे पास ग्रेड बनता है। ठीक है जी, अगुदा पे आ जाए, अगेन स्टेप वन स्टार्ट, हम लेट मार्क्स बी एम, जो यूजर ने मार्क्स एंटर करने में उनको यहाँ पे एम के वेरिएबल के साथ क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा हूँ। ठीक है जी, स्टेप टू में क्या होगा, हमने कंपेयर करना है, सबसे पहली कंडीशन आप लोगों ने चेक करनी है हमारे पास, सबसे पहली कंडीशन क्या थी, इफ योर मार्क्स आर ग्रेटर देन आर इक्वल टू 80 एंड लेस देन आर इक्वल टू 100 जी, तो मैंने वो कंडीशन यहाँ पे ये अपने पास लिखी हुई है, इफ एम इज ग्रेटर देन आर इक्वल टू 80 एंड एम इज लेस देन आर इक्वल टू 100, ये दोनों कंडीशन ट्रू हैं तो फिर हमारे पास जो ग्रीन में देन लिखे हुए इसकी स्टेटमेंट रन हो जाएगी, ग्रेड इज इक्वल टू A1। ठीक है, और अगर ये दोनों या दोनों में से कोई एक भी कंडीशन फॉल्स है, लेट्स सपोज आप इंटर करते हो 70, तो 70 के लिए ना ये कंडीशन ट्रू है ना ये कंडीशन ट्रू है, दोनों कंडीशन फॉल्स हो गई हैं। ठीक है, तो हमारे पास देन की स्टेटमेंट रन नहीं होगी, हमारे पास अदरवाइज की स्टेटमेंट रन होगी। लेट्स सपोज आप इंटर करते हो 101, 101, तो 101 जो है वो फर्स्ट कंडीशन को तो ट्रू मीट करता है कि आपके पास जो 101 है वो ग्रेटर देन है 80 के, लेकिन जब आप सेकंड कंडीशन चेक करते हो एम मस्ट बी लेस देन इक्वल टू 100, तो यहाँ पे हमारे पास कंडीशन निकल जाती है फॉल्स हो जाती है, तो अगेन आपके पास देन की स्टेटमेंट रन नहीं होगी बल्कि अदरवाइज की रन होगी। लेट्स सपोज आप एंटर करते हो 85, तो हमारे पास ये भी कंडीशन ट्रू हो गई है और ये वाली कंडीशन हमारे पास क्या होगी, एम इज लेस देन इक्वल टू 100, दोनों ट्रू हो गई हैं, तो फिर आपके पास कौन सी स्टेटमेंट रन होगी, देन की, और देन में लिखा हुआ है ग्रेड इज इक्वल टू A1। ठीक है, ट्रू होगी तो ये हमारे पास ग्रेड A1 हो जाएगा, ऑब्वियसली जब ग्रेड A1 हो जाएगा तो हमारे पास प्रोग्राम स्टॉप कर सकते हैं, लेकिन चूंकि हमारे पास अभी बाकी कंडीशन में सारी कंडीशन पुट करनी है तो हम उसको वन बाय वन जो है सारी कंडीशन को हम चेक करते जाएंगे। ठीक है जी, अगर देन स्टेटमेंट है तो ग्रेड A1 हो जाएगा, फिर हम गो टू स्टेप 9 पे चले जाएंगे, हम सेकंड कंडीशन चेक कर रहे हैं अब यहाँ पे। ठीक है जी, कंपेयर इफ, अगेन हम चेक कर रहे हैं, अगर आपके मार्क्स इफ एम इज ग्रेटर देन इक्वल टू 70 एंड एम इज लेस देन 80 तो फिर क्या होगा आपके पास, देन ग्रेड इज इक्वल टू A, अगर ये दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू होती हैं, एम इज ग्रेटर देन इक्वल टू 70 एंड एम इज लेस देन 80, अगर आपके मार्क्स इसकी रेंज के इन बिटवीन एग्जिस्ट कर रहे हैं तो फिर आपके पास देन स्टेटमेंट रन होगी और उसमें क्या लिखा हुआ आ रहा है, ग्रेड इज इक्वल टू A, अगर ये दोनों या इन दोनों में से कोई एक स्टेटमेंट भी, कोई एक कंडीशन भी फॉल्स हो जाती है तो आपके पास कौन स्टेटमेंट रन होगी, अदरवाइज की स्टेटमेंट रन होगी, और यहाँ पे आप अपने कंट्रोल को फर्दर नेक्स्ट स्टेप के ऊपर क्या करो, सेंड करो, मीन्स आप अगली कंडीशन चेक करने लगे, अगली कंडीशन में शायद मेरा मार्क्स आ जाए। ठीक है जी, अगेन ये देखें, मैं यहाँ से भी गो स्टेप गो टू 9 पे जा रहा था, यहाँ पे भी गो टू स्टेप 9, किस लिए कि अगर यहीं पे हमारी कंडीशन ट्रू हो जाती है तो ऑब्वियसली हमें आगे कंडीशन चेक करने की जरूरत ही नहीं है, बल्कि हम वहीं पे अपना एल्गोरिथम क्या कर देंगे, स्टॉप कर देंगे, वहाँ पे हम उसको आउटपुट शो करवाएंगे बेसिकली। ठीक है जी, ओके, स्टेप 6 में हम क्या करें, हमने दोबारा कंडीशन पुट की है, इफ एम इज ग्रेटर देन आर इक्वल टू 60 एंड एम इज लेस देन 70, अगर आपके मार्क्स इस रेंज के इन बिटवीन एग्जिस्ट कर रहे हैं तो फिर आपको कौन सा ग्रेड साइन कीजिएगा, देन ग्रेड बी, मतलब ये दोनों स्टेटमेंट्स अगर ट्रू हैं, दोनों कंडीशंस ट्रू हैं तो फिर देन रन होगी और आपको ग्रेड बी साइन होगा, अगर इन दोनों कंडीशन में से कोई एक भी फॉल्स होती है देन वी विल मूव टू अदरवाइज स्टेटमेंट एंड विच इज गो टू स्टेप 8, आपको फर्दर नेक्स्ट कंडीशन के ऊपर भेजा जा रहा है, वहां पर एक नई कंडीशन जो होगी गिवन होगी। अगेन यहाँ पे क्या करें, अगर आपकी देन स्टेटमेंट रन होती है तो हम गो टू स्टेप 9, क्योंकि हमने ग्रेड प्रिंट करवाना है और प्रोग्राम स्टॉप कर देना है। स्टेप 8 में क्या करें, दोबारा हम कंपेयर करें, इफ एम इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 50 एंड एम इज लेस देन 60, दोबारा हमने एक नई रेंज दी है तो हमारे पास जितनी रेंजेस थी हमने सारी वन बाय वन दे दी हैं, ये पहली कंडीशन आ गई, ये दूसरी कंडीशन और रेंज आ गई, ये तीसरी आ गई, ये चौथी आ रही, मतलब आपने जो नंबर एंटर करने हैं वो इनमें से अगर किसी एक कंडीशन में एग्जिस्ट करें तो हमने उसके अकॉर्डिंग उसको हम क्या करें,
मार्क्स असाइन कर रहे हैं। ये ऑलमोस्ट सारी ही स्टेप्स सेम है, बस क्या हो रहा है ग्रेड चेंज हो रहा है और ये वैल्यू कंडीशन की वैल्यू चेंज हो रही है। बाकी चेक करते हैं सारे सेम आ रहे हैं, स्टेप टू से लेकर थ्री तक, फोर से लेकर फाइव तक, सिक्स लेकर सेवन तक, इसी तरह एट से लेकर नाइन तक, ये सारे सारे हमारे पास क्या आ रहे हैं सेम आ रहे हैं। तो अगर आपके मार्क्स जो हैं वो 50 से इक्वल ग्रेटर हैं और 60 से लेस देना है तो फिर आपका ग्रेड कौन सा होगा, सी। अब यहाँ पे हमने अदरवाइज स्टेटमेंट नहीं दी, बस हमने यहीं तक सी तक ही अलोकेट करना था, अलॉट करना था ग्रेड। अब नेक्स्ट हमारे पास कह रहा है आउटपुट, अगर इनमें से आपकी कोई भी कंडीशन ट्रू हुई है तो हम उसको उसके अकॉर्डिंग क्या कर देंगे, ग्रेड असाइन कर देंगे। और आउटपुट हमारे पास क्या आ रहा है, हम ग्रेड की वैल्यू सेव करवा रहे हैं, वो चाहे ग्रेड के लिए ए वन आई है, चाहे ग्रेड के लिए ए टू आई है, ग्रेड की बी आई है या ग्रेड की सी आई है, ऑन द बेसिस ऑफ दीज कंडीशंस वन टू थ्री एंड फोर, दीज फोर कंडीशन, इन कंडीशन की बेस पे हम यहाँ पे डिफरेंट जो है ग्रेड असाइन कर रहे हैं। तो इनमें से कोई एक स्टेटमेंट जो है वो रन होगी, बाकी स्टेटमेंट्स जो है वो रन नहीं होंगी और ग्रेड आपके पास शो हो जाएगा। जब ग्रेड डिस्प्ले हो जाएगा तो उसके बाद आपको प्रोग्राम क्या देगा, ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाएगा। मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम विच इज प्रॉब्लम नंबर 8, प्रिंट ऑड नंबर्स फ्रॉम 1 to 100। आपने एक ऐसा एल्गोरिथम लिखना है जो जब रन हो तो एक से लेकर 100 तक इस रेंज के बिटवीन, ये देखना 1, 3, 5 आ रहे हैं, वन से लेकर 100 तक जितनी भी हमारे पास ऑड नंबर्स हैं उनको प्रिंट करें। ऑड नंबर्स कौन से होते हैं, ऐसे नंबर जो 2 पे कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होते, मीन्स उसमें फ्लोटेशन पॉइंट आ जाता है, वो पॉइंट्स में आंसर चला जाता है, पॉइंट्स में नहीं कंप्लीट जो डिवाइड कर दें हम उनको क्या कहते हैं, ऑड नंबर, सॉरी जिनको हम 2 पे डिवाइड करें तो वो कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होते, बल्कि आंसर आपके पास कहाँ चला जाता है, पॉइंट्स में चला जाता है, फ्लोट में आपका आंसर आता है। जैसे आप 3 को 2 पे डिवाइड करें तो आंसर क्या आता है, 1.5। आप 5 को डिवाइड करो आंसर आ जाएगा 2.5, 7 को डिवाइड करो 2 पे तो आंसर 3.5। तो हमेशा आंसर आगे आता जाएगा आपके पास, पॉइंट्स में आता जाएगा। तो ऐसे डिजिट्स हम क्या बोलते हैं, ऑड पे, ठीक है जी, जो 2 पे डायरेक्टली विदाउट पॉइंट्स में डिवाइड ना हो उनको हम ऑड नंबर कहते हैं। प्लानिंग क्या हमारे पास, हम पहले चेक करते हैं हमें इनपुट गिवन क्या है, तो इसके लिए हमने कोई इनपुट नहीं लेनी क्योंकि हमें कहा गया कि 1 से लेकर 100 तक जो है वो नंबर प्रिंट करो, हमने भी उससे कुछ भी गेट नहीं करना, बल्कि हमने उसने हमें सीक्वेंस बता दिए, हमने उस सीक्वेंस को खुद ब खुद फॉलो करना है, ठीक है। आउटपुट हमने क्या देनी है, ऑब्वियसली आपको सीक्वेंस बताया गया कि प्रिंट ऑड नंबर फ्रॉम 1 to 100। प्रोसेस क्या करना है, ऑब्वियसली हमारे पास अगर पहला हमारे पास नंबर ऑड जो है वो 1 है तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा, उसमें आप 2 ऐड करते हो, 3 में 2 ऐड करो 5 में 2 ऐड करो 7 में 2 ऐड करो 9 में 2 ऐड करो 11 +2 +2 +2 एंड सो ऑन, आपके पास क्या आते जाएंगे, सारे के सारे ऑड नंबर्स जनरेट होते जाएंगे, ठीक है जी। मूव टू द एल्गोरिथम अगेन, स्टेप 1 स्टार्ट। अब चूंकि हम यहाँ पे यूजर से इनपुट नहीं ले रहे थे तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया, हमने सीरीज प्रिंट करना था, हम सीरीज में हम खुद से हमने एक वेरिएबल लिया है ए और उसको हमने इनिशियलाइज करवा लिया है ए इज इक्वल टू 1, ठीक है जी। क्योंकि हमारे पास 1 से लेकर 100 तक जो पहला ऑड नंबर है वो बनता ही कौन सा है, वो 1 बनता है, सो दैट्स वाई हमने ए का वेरिएबल लिया। आप कोई भी वेरिएबल ले सकते हो, आप एक्स ले सकते हो, वाई ले सकते हो, जेड ले सकते हो, ए बी सी डी कोई एक लेटर ले लो, ठीक है। तो चूंकि हमारे पास 1 से लेकर 100 तो जो काउंटिंग है उसमें जो पहला ऑड नंबर है वो 1 है, तो हमने ए इज इक्वल टू क्या कर लिया है, 1 कर लिए। सेकंड थिंग, ऑब्वियसली आपने जब सीरीज प्रिंट करवाने तो आप पहले 1 प्रिंट करवाओगे, 1 के बाद सेकंड आपने क्या प्रिंट करवाना है, 3 प्रिंट करवाना है, फिर 5। तो हम आउटपुट यहाँ पे क्या करवा रहे हैं, ए को हमने प्रिंट करवा लिया। नेक्स्ट हमें क्या करना है, आपने अपने 1 के बाद हमारे पास सेकंड कौन सा ऑड नंबर है वो है 3, तो आप 1 के अंदर अगर 2 ऐड करेंगे इंक्रीमेंट a बाय 2 तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा। तो a इज इक्वल टू a प्लस 2, मतलब a की जो प्रीवियस वैल्यू है और उसके अंदर आपने क्या करना है, 2 और ऐड कर देने हैं, तो 1 प्लस 2 आंसर क्या आ जाएगा, ऑटोमेटिकली 3 आ जाएगा। इसी तरह 3 प्लस 2 क्या आंसर आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ठीक है जी। अब आपने हर बार जब आप ऐड करते जाओगे तो हमें एक लिमिट दी गई है कि आपने 1 से लेकर 100 तक जो नंबर हैं उनमें से जो ऑड है वो शो करवाने हैं, 100 से आगे एक्सीड नहीं करना। तो हम यहाँ पे चेक लगा रहे हैं कि कहीं हम ये एडिशन करते करते हम 100 को क्रॉस तो नहीं कर गए, तो यहाँ पे हम कंडीशन लगा रहे हैं, इफ
ए इज लेस देन और इक्वल टू 100, कि जब तक ये हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं, जब तक हमारे पास ए जो है वो 100 के इक्वल या इससे छोटा है, तब तक जो है वो कंट्रोल लूप चलता रहे, अगेन एंड अगेन साइकिल जो है वो मूव करती रहे, तब तक आपके पास देन जो है वो स्टेटमेंट टू होगी। जैसे ही ये हमारे पास ए जो है 100 से बड़ा होगा, ठीक है, तो आपके पास ये कंडीशन क्या हो जाएगी, जैसे ये कंडीशन फॉल्स होगी तो हमारे पास जो है वो अदरवाइज स्टेटमेंट रन होगी, तो ये हमें गो टू स्टेप 5 इस लूप से बाहर ले जाएगा। ठीक है जी, तो हमारे पास फर्स्ट टाइम क्या आ रहा है, ए इज इक्वल टू 1 आया, हमने उसको आउटपुट शो करवाया, 1 आउटपुट में आ गया, प्रिंट हो गया, इंक्रीमेंट बाय 2, 1 प्लस 2 आंसर क्या आ गया, 3 आ गया। अब आप यहाँ पे कंडीशन चेक करें, 3 इज लेस देन इक्वल टू 100, 3 जो है वो ना 100 से छोटा है या बराबर है, तो ऑब्वियसली ये छोटा है, तो हमारे पास कौन स्टेटमेंट रन होगी, हमारे पास रन होगी देन स्टेटमेंट। तो देन वो क्या कर रहा है, गो टू स्टेप 2, स्टेप 2 पे हमें वापस भेज रहे हैं, जब वापस आएंगे तो वो आउटपुट ए करवा रहा है, तो हमारे पास ए की वैल्यू क्या थी, अब हमारे पास 3 हो चुकी थी, ठीक है, 3 आई, हमने उसको आउटपुट करवाया, अगेन इंक्रीमेंट, अब हम इंक्रीमेंट क्या कर रहे हैं, ए इज इक्वल टू ए प्लस 2, 3 प्लस 2 हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, अब ए की हमारे पास नई वैल्यू क्या हो जाएगी, 5 हो जाएगी। अगेन आपने कंडीशन चेक करनी है, 5 इज लेस देन इक्वल टू 100, ऑब्वियसली 5 इज लेस देन 100, अगेन देन स्टेटमेंट चलेगी, गो टू स्टेप 2, वापस स्टेप 2 पे आएंगे, तो यहाँ पे अगेन हम ए की वैल्यू क्या करेंगे, आउटपुट करेंगे, अगेन इंक्रीमेंट होगा, इंक्रीमेंट ए इज इक्वल टू 2, तो 5 प्लस 2 आंसर क्या आ जाएगा, 7, दोबारा कंडीशन चेक हुई, तो ये हमारे पास जो है लूप चलता जाएगा चलता जाएगा चलता जाएगा, और एक वक्त ऐसा आएगा कि आपके पास इंक्रीमेंट करेंगे तो आपके पास 99 आएगा। कंडीशन चेक की, 99 इज लेस देन इक्वल टू 100, ऑब्वियसली 99 इज लेस देन 100, कंडीशन ट्रू हुई, देन स्टेटमेंट, गो टू स्टेप 2, वापस जाएंगे, आपने आउटपुट करवाई तो आपके पास 99 प्रिंट होगा, अगेन आपने यहाँ पे इंक्रीमेंट करवाया, इंक्रीमेंट ए बाय 2, तो 99 प्लस 2 आंसर क्या हो जाएगा, 101, 101। कंडीशन चेक करें, 101 इज लेस देन और इक्वल टू 100, तो क्या 101 100 से लेस देन है, नहीं बिल्कुल नहीं, क्या 101 इक्वल टू 100 है, नो, दोनों कंडीशन हमारे पास क्या हो जाएंगी, फॉल्स हो जाएंगी, जब फॉल्स होंगी तो अब इस बार हमारे पास देन स्टेटमेंट रन नहीं होगी, बल्कि हमारे पास कौन स्टेटमेंट रन होगी, अदरवाइज, जब अदरवाइज स्टेटमेंट रन होगी तो उसमें क्या लिखवा रहा है, गो टू स्टेप 5, स्टेप 5 में हमारे पास क्या आ जाएगा, स्टॉप, ऑब्वियसली हमने 1 से लेकर 100 तक जो हमारे पास ऑड नंबर थे हमने उन्हीं को प्रिंट करवाना था, और तो कुछ कर रहे ही नहीं था, तो जब तक वो हमारे पास ऑड नंबर जो है वो कंप्लीट नहीं हो जाते तब तक ये लूप यहीं पे मूव करता रहेगा, स्टेप 4 से वापस स्टेप 2, स्टेप 2 से फिर 4, स्टेप 4 से फिर वापस स्टेप 2, जब तक ये हमारे पास 1 से लेकर 99 तक प्रिंट नहीं हो जाते, लेस देन 100 जितने भी ऑड नंबर हैं वो प्रिंट नहीं हो जाते, ये यहीं पे सर्कल जो है ये मूव करता रहेगा, अदरवाइज गो टू स्टेप 5, स्टॉप हो गया। ठीक है, ये ऐसी है जैसे आप लोग T20 टूर्नामेंट देखो, उसमें नॉकआउट सिस्टम होता है, जब तक आप विन कर रहे हो कंडीशन ट्रू रहेगी, आप मैच खेलते रहोगे, जिस दिन आप मैच हार गए कंडीशन उस दिन क्या होगी, फॉल्स होगी, आप टूर्नामेंट से बाहर हो जाओगे, तो जब टूर्नामेंट से बाहर जाओगे तो ऑब्वियसली आपको तो कोई नहीं खेलेगा, फिर वहीं पे आपकी वो टूर्नामेंट क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा, मीन स्टेप 5 आ जाएगा वहां पे। ओके जी, नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है प्रॉब्लम नंबर 9, विच इज प्रिंट द फॉलोइंग सीक्वेंस ऑफ नंबर्स। अच्छा, पिछले क्वेश्चन में हमारे पास सीक्वेंस क्या था, 1 से लेकर 100 तक आपने ऑड नंबर्स प्रिंट करवाने थे, ठीक है जी, जबकि यहाँ पे हमने क्या प्रिंट करवाने, हमें सीरीज दे रहे हैं, सीरीज कहाँ स्टार्ट हो रही है, 27, 24, 21, 18, 15, 12, 9, 6, 30, -3, -6, तो सीरीज में क्या चीज़ आप लोगों को कॉमन आ रही है, इस सीरीज के अंदर एक चीज़ कॉमन आ रही है, 27 के बाद 24, 3 का डिफरेंस, 24 के बाद 21, अगेन 3 का डिफरेंस, 21 से 18, अगेन 3 का डिफरेंस, 18 से 15, अगेन 3 का डिफरेंस, मींस हर टू एडजेसेंट या कंटिन्यूअस नंबर्स के दरमियान 3 का डिफरेंस है, 3 का डिफरेंस, 3, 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
6, got it? तो अब इस क्वेश्चन के अंदर हमारे पास इनपुट क्या होगी, हमारे पास इनपुट जो है कोई इनपुट नहीं है, क्योंकि हमें सीरीज गिवन है कि आपने ये सीरीज प्रिंट करवानी है, आपने यूजर से कोई वैल्यू गेट नहीं करनी, ठीक है जी। आउटपुट में क्या करना है, आप लोगों ने गिवन सीरीज को अगेन प्रिंट करना है और कुछ भी नहीं करना। प्रोसेस में आपके हमारे पास क्या आ रहा है, हमारे पास प्रोसेस में आ रहा है, हम हर स्टेप के ऊपर क्या कर रहे हैं, 3 का इंक्रीमेंट कर रहे हैं,
पिछले क्वेश्चन में हम हर स्टेप के ऊपर दो का इंक्रीमेंट कर रहे थे, यहां पे हम डिक्रीमेंट कर रहे हैं, मतलब हम यहां पे रिवर्स ऑर्डर के अंदर सीरीज प्रिंट करवा रहे हैं। ठीक है जी, लेट्स मूव टू द एल्गोरिथम। अगेन स्टेप वन स्टार्ट, स्टेप टू में हम क्या करें, इनिशियलाइज ए इज इक्वल टू 27। मैंने यहां पे ए को 27 से इनिशियलाइज क्यों किया है, इसलिए किया है क्योंकि हमारे पास सीरीज कहां स्टार्ट हो रही है, 27 से स्टार्ट हो रही है। ठीक है जी, अगर हम पिछले क्वेश्चन के ऊपर जाएं तो वहां पे हमने ए इज इक्वल टू क्या किया है, 1 किया है, लेकिन यहां पे आप सीरीज पढ़ें तो हमारे पास पहले नंबर क्या आ रहा है, 1 आ रहा है। ठीक है जी, तो इसीलिए हमने इस सीरीज को 1 से स्टार्ट करवाया था। ये देखें, इनिशियलाइज ए इज इक्वल टू 1, जबकि जो हमारे पास नई सीरीज आ रही है ये 27 स्टार्ट हो रही है, तो मैंने इसलिए इस नंबर को कहां से स्टार्ट करवाया है, इनिशियलाइज ए इज इक्वल टू 27। तो जब भी आपके पास कोई सीरीज का एल्गोरिथम आएगा या सीरीज क्वेश्चन आएगा तो आपने उस सीरीज का सबसे पहला डिजिट चेक कर लेना है, वही आपका इनिशियलाइजेशन वैल्यू होगी उस वेरिएबल की। ठीक है, तो ए इज इक्वल 27 आ गया, अगेन आपने उसको एज इट इज क्या करवा देना है, आउटपुट करवा देना है। अब नेक्स्ट स्टेप, 27 पर आपने क्या प्रिंट करवाना है, 27 पर आपने प्रिंट करवाना है 24। तो 24 कैसे आएगा, ऑब्वियसली आप 27 में से 3 क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे, 3 का डिक्रीमेंट करोगे जी। स्टेप 3 हम यही कर रहे हैं, डिक्रीमेंट बाय 3, ए में से 3 को मनफी कर लो, मीन्स 27 में से 3 मनफी कर लिए, तो ए इज इक्वल टू ए माइनस 3। आंसर क्या आ जाएगा, 27 माइनस 3 इज इक्वल टू 24 आ जाएगा। उसके बाद आपकी कंडीशन चेक करनी है, क्योंकि हमारे पास जो हमारी सीरीज है उसको सबसे जो आखिरी डिजिट था वो क्या था, माइनस 6 था, तो हमने चेक करना है हर बार सब्ट्रैक्शन के बाद, डिक्रीमेंट के बाद, कि कहीं हम माइनस 6 से आगे तो नहीं निकल गए, क्योंकि हमारी सीरीज माइनस 6 तक जाएगी। ठीक है, तो हम यहाँ पे कंडीशन लगा रहे हैं, इफ ए इज ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस 6। ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे डिक्रीमेंट कर रहे हैं इसलिए हम यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन लगाया है, पहले हम इंक्रीमेंट कर रहे थे हम वहां पे लेस देन का लगा रहे थे। ठीक है, तो आपने चेक करना है कहीं डिक्रीमेंट करते करते कहीं मैं माइनस 6 से छोटा तो नहीं चला गया, अब माइनस 7 जो है माइनस 6 से छोटा है, माइनस 8 माइनस 7 से भी छोटा है। ठीक है, तो आपने कोशिश करना है कि आपकी जो वैल्यू है ए की हमेशा माइनस 6 से बड़ी रहे, माइनस 5 इज ग्रेटर देन माइनस 6। व्हाई, बिकॉज बोथ वैल्यू आर नेगेटिव एंड देन वी आर काउंटिंग नेगेटिव, देन द स्मॉलर नंबर इज कंसिडर्ड एज द बिगर वन। सो जब तक ये कंडीशन ट्रू है हमारे पास देन स्टेटमेंट चलती रहेगी, और देन में वापस क्या हो जाएगा, गो टू स्टेप टू, वापस स्टेप टू, मतलब यहाँ पे हमारे पास दोबारा क्या हो रहा है, ये लूप हो रहा है इन तीन स्टेप्स के दरमियान, स्टेप टू से स्टेप थ्री, स्टेप थ्री से फोर, फोर से अगर कंडीशन टू है तो वापस स्टेप टू पे, और जब तक ये हमारे पास कंडीशन ट्रू रहेगी हम हमेशा स्टेप फोर से वापस कहाँ मूव कर जाया करेंगे, स्टेप टू, कंडीशन ट्रू अगेन स्टेप फोर से हम वापस आ जाया करेंगे। और जैसे हमारी कंडीशन फॉल्स होगी, मीन्स आपके पास माइनस सिक्स के बाद हमारे पास नेक्स्ट वैल्यू क्या आएगी, माइनस सिक्स में से माइनस थ्री को सब्ट्रैक्ट करो, तो आंसर क्या आया था, माइनस 9। तो माइनस 9 इज नॉट ग्रेटर देन माइनस 6, एंड ऑब्वियसली माइनस 6 माइनस 9 इज नॉट इक्वल टू माइनस 6, तो ये कंडीशन हमारे पास फॉल्स होगी, जब फॉल्स होगी तो हमारे पास स्टेटमेंट रन होगी अदरवाइज, और अदरवाइज हम क्या कह रहे हैं, गो टू स्टेप 5। जब स्टेप 5 में आएंगे तो हमारे पास, क्योंकि हमने सारी सीरीज को प्रिंट करवा लिया है, तो यहाँ पे हमारे पास सीरीज क्या हो जाएगी, स्टॉप हो जाएगी जी। मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इज अगेन देयर इज अ लिटिल डिफरेंस इन दिस क्वेश्चन। क्या कह रहे हैं जनाब, फाइंड द सम ऑफ इवन नंबर्स अप टू 100 जी। अगेन वो चीज है, सीरीज ही है, लेकिन इसमें सीरीज में उसे सीरीज प्रिंट नहीं करवा रहा। अब वो कह रहा है कि 1 से लेकर 100 तक जितनी भी इवन नंबर है उनको प्रिंट नहीं करवाना, उन सारों को सम प्रिंट करवाना है, उन तमाम नंबर्स को आपने एड अप करना है, और आपने एट द एंड जाके बताना है कि जी हमारे पास क्या आंसर आया है। ठीक है जी, अगेन इनपुट, इस क्वेश्चन में हमारे पास इनपुट कोई नहीं है, आउटपुट क्या करवाना है, सम ऑफ इवन नंबर्स फ्रॉम 1 टू 100, एक से लेकर 100 तक हमारे पास जितने भी इवन नंबर्स हैं, इवन नंबर्स जैसे आपको पता है जो कंप्लीट 2 पे डिवाइड हो जाते हैं विदाउट गोइंग इनटू फ्रैक्शनल पार्ट। ठीक है जी, सम ऑफ इवन नंबर्स आर 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 एंड सो ऑन। ठीक है जी, प्रोसेस क्या है, आपने हर दफा 2 का इंक्रीमेंट करना है और साथ साथ क्या करना है, एडिशन करना है। ठीक है जी, अब एक चीज चेक कर लें, हमारे पास सीरीज कहाँ स्टार्ट हो रही है, 2 से, तो मैं जब अपना एकदम स्टार्ट करूंगा तो मैं वहां पे जो वेरिएबल रखूंगा उसकी इनिशियल वैल्यू में क्या रखूंगा, 2 रखूंगा। ठीक है जी, और कंडीशन मैंने कहाँ तक पुट करनी है, जो मैं कंडीशन दूंगा वहां पर मैं कंडीशन में दूंगा 100 की, मेरे पास वैल्यू 100 से एक्सीड नहीं होनी चाहिए। ठीक है जी, लेट्स स्टार्ट,
स्टेप वन आ गया स्टार्ट इनिशियलाइज ए इज इक्वल टू। अब यहाँ पे एक चीज हम और ऐड कर रहे हैं और वो वेरिएबल क्या होगा सम इज इक्वल जीरो। किस लिए? क्योंकि चूंकि हमने सारी की सारी इस सीरीज का सम लेना है तो हमें यहाँ पे एक सम का भी वेरिएबल बनाना पड़ेगा जिसका हम ऐड अप करते जाएंगे। ठीक है, तो इनिशियली मैंने सम को इक्वल कर दिया जीरो कर दिया। जीरो हमारे पास एक ऐसा डिजिट है जिसको आप जिस डिजिट में मर्जी ऐड अप कर दें वो डिजिट सेम रहेगा, कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। ठीक है जी, इसे क्या कहते हैं एडिटिव आइडेंटिटी। ये एक ऐसा डिजिट है जिसको आप जिस डिजिट में मर्जी ऐड कर दें वो डिजिट रहेगा। 1000 प्लस 0 1000, 10 प्लस 0 10, माइनस 6 प्लस 0 माइनस 6, उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आ रहा। ठीक है जी, तो ऑब्वियसली इनिशियली हमारे पास सम क्या है जीरो ही है। हमारे पास सम जो है वो जीरो है होता है हमेशा जब भी आप चेक कर लें। ठीक है, जैसे आपने एक वो आप लोग मनी बॉक्स के अंदर जो आप लोगों के पास स्मॉल मनी बॉक्स होता है बैंक जिसे आप बोलते हो गल्ला जिसे बोलते हैं बुगनी या गल्ला, उसमें आप पैसे डालते हो जिस दिन आप परचेज करके लाते हो तो उस दिन वो अंदर से खाली होता है। तो उसने अगर कोई आपसे कहे इसके अंदर कितने पैसे तो आप कहते हो खाली या आप कहते हो जीरो रुपीज़ हैं। तो ये वही चीज़ है कि एट द स्टार्टिंग इनिशियल स्टेज आपके पास सम क्या आ रहा है जीरो आ रहा है। ठीक है जी, स्टेप टू में आप क्या कर रहे हो आप अपने उस मनी बॉक्स के अंदर वैल्यू ऐड कर रहे हो। तो हमारे पास सीरीज में सबसे पहला डिजिट कौन सा इवन नंबर है वो टू था, तो आप क्या कर रहे हो सम इज इक्वल टू सम प्लस ए। मीन्स आपके पास ऑलरेडी उस गल्ले बैंक बॉक्स में कितने पैसे हैं जीरो रुपीज़ हैं, कोई पैसे नहीं है। ठीक है, और आप उसमें कौन सा कॉइन डाल रहे हो आप उसमें एक कॉइन टू का डाल दो, जीरो प्लस टू आंसर क्या आ जाएगा उसमें कितने हो जाएंगे टू हो जाएंगे। ठीक है जी, नेक्स्ट टाइम आपने उसमें क्या वैल्यू डालनी है आप हर दफा उसके अंदर वैल्यू इंक्रीज करते जाओगे। पहले दिन आपने फोर टू डाले हैं, दूसरे दिन आपने फोर रुपीज, तीसरे दिन आपने सिक्स रुपीज डालने हैं, चौथे दिन आपने एट रुपीज डालने हैं। ठीक है, तो चूंकि आपने डे बाय डे आपने टू को इंक्रीमेंट करना है तो वही चीज मैं यहाँ पे कर रहा हूँ इंक्रीमेंट ए बाय टू। ठीक है जी, तो ए इज इक्वल टू ए प्लस टू, और आपने इंक्रीमेंट कब तक करते रहना है जब तक आपके पास पूरे का पूरा 100 रुपीज नहीं हो जाता। आप यहाँ पे चेक करो कंडीशन चेक करो कि जिसने मैंने 100 रुपीज से ज्यादा डालने लगने हैं उसे मैंने स्टॉप कर देना, मैंने उस बूनी के अंदर चेक करने का उसमें कितने पैसे हो चुके हैं। तो क्या आ रहा है हमारे पास फाइनल कंडीशन क्या थी ए शुड बी ओ सॉरी यहाँ पे मैंने ये टिकट जो है ये मिस्टेक कर दिया, यहाँ पे ए शुड बी लेस देन आना चाहिए, मैंने इसको इक्वल टू कर दिया जी, ए शुड बी लेस देन 5। जी कंडीशन वापस क्या आ रही है इफ ए इज लेस देन आर इक्वल टू 100, जब तक आपके पास ए जो है वो 100 से छोटा है तब तक आप ये क्या करते रहोगे इंक्रीमेंट करते जाओगे और उनको एड अप करते जाओगे। ठीक है, फर्स्ट टाइम आपने 2 आया आपके पास सम के लिए 2 हो जाएगी, इंक्रीमेंट बाय 2 4 हो जाएगा। आप यहाँ पे चेक करोगे 4 इज लेस देन इक्वल टू 100, कंडीशन 2 हुई, वापस स्टेप 2 पे गए, स्टेप 2 पे जाओगे तो आपके पास ऑलरेडी सम में क्या था 2 था, 2 प्लस 1 की वैल्यू क्या आ जाएगी 4 आ जाएगी, 2 प्लस 4 तो सम की वैल्यू क्या हो जाएगी 6 हो जाएगी। आप नीचे आएंगे इंक्रीमेंट ए बाय 2, दोबारा आप एक इंक्रीमेंट करेंगे तो ए हमारे पास लास्ट टाइम 4 था, अब आपके पास क्या तीसरे दिन आपने कितने पैसे डालने हैं आपने 6 रुपए डालने हैं। ठीक है, 3 कॉइन्स डालने हैं तो अगेन आप कहीं चेक करोगे जो आप कॉइन्स डाल रहे हो वो 100 से कम ही है ना, तो ऑब्वियसली 6 आप रुपीज डाल रहे हो तो आप 100 से इस्तेमाल करो। तो ये कंडीशन तब तक चलती रहेगी जब तक आपके ए की वैल्यू जो है वो 100 से इंक्रीज नहीं हो जाती, एक्सीड नहीं कर जाती। जैसे ही आप 100 से एक्सीड करोगे तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगी कंडीशन, और आप कहाँ चले जाओगे देन गो टू स्टेप टू, देन आप जहाँ चले जाओगे अदरवाइज स्टेटमेंट में, और अदरवाइज में वो कहाँ भेज रहा है गो टू स्टेप 5। स्टेप 5 पे आप क्या कर रहे हो अब आप यहाँ पे आउटपुट शो करवा रहे हो सबसे आखिर में, क्योंकि पहले हम करवा रहे थे सीरीज प्रिंट करवा रहे थे तो हमें ऑब्वियसली हर स्टेप के ऊपर उस डिजिट को प्रिंट करवाना था। अब चूंकि हम उसका जब तक हम उस सारी सीरीज को सम अप नहीं कर लेते तब तक हम उसका आंसर शो नहीं करवा सकते, तो इसलिए हमने आउटपुट को जो है वो लूप के बाहर जा कर रखा है। ये हमारे पास लूप है स्टेप 2 स्टेप 3 स्टेप 4, यहाँ पे हमारे पास लूप जो है चलता रहेगा। कब तक चलता रहेगा जब तक ए की वैल्यू 100 से लेस देन है या इक्वल है तब तक लूप चलते रहेगा। जैसे ही ए की वैल्यू 100 को एक्सीड करेगी ये लूप ब्रेक कर जाएगा और कंट्रोल जो है स्टेप 5 पे आएगा। जब स्टेप 5 पे आएगा तो हमारे पास जो सम का वेरिएबल है इस जगह पे ये जो है इसमें जितना भी हमारे पास आंसर जो आ चुका है वो क्या हो जाएगा हमारे पास डिस्प्ले हो जाएगा स्क्रीन के ऊपर, और साथ ही हमारे पास प्रोग्राम क्या कर जाएगा स्टॉप कर जाएगा। ऑलराइट,
जी नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है असाइनमेंट, ये आप लोगों ने खुद कोशिश करनी है। द क्वेश्चन इज, ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं, मैंने थोड़ी सी स्टेटमेंट चेंज कर दी है, ठीक है जी। राइट एल्गोरिथम टू प्रिंट द फॉलोइंग सीरीज, आपने एक एल्गोरिथम लिखना है जो इस सीरीज को प्रिंट करेगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यानी कि 1 से लेकर 15 तक आप लोगों ने डिजिट्स प्रिंट करवाने हैं, आपने वो एल्गोरिथम लिखना है और कुछ भी नहीं करना, ये सीरीज प्रिंट करवानी है, ठीक है जी। सेकेंड क्वेश्चन इज, अगेन आपने एक एल्गोरिथम लिखना है जो क्या करेगा, फाइंड द सम ऑफ इवन नंबर्स फ्रॉम 1 to 50, 1 से लेकर 50 तक जितने भी इवन नंबर्स हैं, ये मैंने यहाँ पे लिखा है, सम इज इक्वल 2 + 4 + 6 + 8 + 10 + 12 + 14 + 16 up to 48 + 50, आपने इनका जो है सम हमें शो करवाना है। इसी से रिलेटेड हम क्वेश्चन पहले कर चुके हैं, मैंने उन्हीं क्वेश्चन में माइनस चेंजेस किए हैं ताकि पता चले कि आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है। हैव अ गुड डे एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब द चैनल। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम जो बाकी हमारे पास एल्गोरिथम रह गए हैं वो हम सॉल्व करेंगे, उनमें भी तकरीबन सेम ही है, बस माइनर से हमारे पास क्या आ रही है, चेंजेस आ रही हैं। ओके, स्टे सेफ, स्टे होम, अल्लाह हाफिज़।